दोस्तों, एक चुड़ैल ने बिल्ली को मारा और उठा के ले गई और छुरी तेज करके काट के पकाने लगी। बिल्ली ने अपने पांडा दोस्त को मदद के लिए बुलाया और पांडा भैंस के ऊपर बैठ के आ रहा था। इतने में चुड़ैल के साथी टाइगर ने पहले भैंस को मारा, फिर पांडे को मार भगाया, फिर चुड़ैल ने और टाइगर ने पार्टी एंजॉय की, मगर इनको कोई भी लाइक नहीं मिला। अगर आपको ये स्टोरी अच्छी लगी है तो इसको एक लाइक तो देते जाओ। शुक्रिया, बाय।